लैमेंटेशन 3 चैप्टर 4 चैप्टर 5 चैप्टर हम पढ़ेंगे किंग्स जेम्स वर्जन में से, फिर पढ़ेंगे हिंदी DSI बाइबल में से। लैमेंटेशन 3 चैप्टर। पवित्र आत्मा हमारी सहायता करो इन वचनों के भेद महत्व, इस वचन के आधार से हमें ज्ञानी बनाइए और परमेश्वर के सम्मुख हम कभी भी नाश ना होने वाले, परमेश्वर के काम करते हुए जीने वाले लोग बनने दीजिए। नासरी यीशु के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। आमीन आमीन आमीन। Chapter 3, द प्रॉफिट बीवेल्स हिज ओन कैलमिटीज हिज हम्बल कन्फेशंस ऑफ सीन्स। फर्स्ट वर्स से पढ़ेंगे। I am the man that had seen affliction by the rod of his wrath. He had led me and brought me into darkness, but not into light. Surely against me is he turned. He turneth his hand against me all the day. My flesh and my skin hath he made old. He hath broken my bones. He hath builded against me and compassed me with gall and travail. He hath set me in dark places as they that be dead of old. He hath hedged me about that I cannot get out. He hath made my chain heavy. Also, when I cry and shout, he shutteth out my prayer. He hath enclosed my ways with Eon's stone. He hath made my paths crooked. He was unto me as a bear lying in wait, and as a lion in secret places. He hath turned aside my ways and pulled me in pieces. He hath made me desolate. He hath bent his bow and set me as a mark for the arrow. He hath caused the arrows of his quiver to enter into my reins. I was a derision to all my people and their song all the day. He hath filled me with bitterness. He hath made me drunken with wormwood. He hath also broken my teeth with gravel stones. He hath covered me with ashes, and thou hast removed my soul far off from peace. I forget prosperity, and I said, my strength and my hope is perished from the Lord. Remembering mine affliction and my misery, the wormwood and the gall, my soul hath them still in remembrance, and is humbled in me. This I recall to my mind, therefore have I hope. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. The Lord is my portion, saith my soul. Therefore will I hope in him. The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. He sitteth alone and keepeth silence, because he hath borne it upon him. He putteth his mouth in the dust, if so be there may be hope. He giveth his cheek to him that smiteth him. He is filled full with reproach, for the Lord will not cast off forever. But though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. For he doeth not afflict willingly, nor grieve the children of men, to crush under his feet all the prisoners of the earth. To turn aside the right of a man before the face of the Most High,
to subvert a man in his cause, the Lord approveth not. Who is he that saith, and it cometh to pass, when the Lord commanded it not? Out of the mouth of the Most High proceedeth not evil and good. Wherefore doeth a living man complain, a man for the punishment of his sins? Let us search and try our ways, and turn again to the Lord. Let us lift up our heart with our hands unto God in the heavens. We have transgressed and have rebelled. Thou hast pardoned. Thou hast covered with anger and persecuted us. Thou hast slain. Thou hast not pitied. Thou hast covered thyself with a cloud, that our prayer would not pass through. Thou hast made us as the offscouring and a refuse in the midst of the people. All our enemies have opened their mouths against us. Fear and a snare is come upon us. Desolation and destruction. Mine eye runneth down with rivers of water for the destruction of the daughter of my people. Mine eye trickleth down and ceaseth not without any intermission, till the Lord look down and behold from heaven. Mine eye affecteth mine heart because of all the daughters of my city. Mine enemies chased me sore, like a bird without cause. They have cut off my life in the dungeon and cast a stone upon me. Waters flowed over mine head. Then I said, I am cut off. I called upon thy name, O Lord, out of the low dungeon. Thou hast heard my voice. Hide not thine ear at my breathing, at my cry. Thou drewest near in the day that I called upon thee. Thou sayest, fear not. O Lord, thou hast pleaded the causes of my soul. Thou hast redeemed my life. O Lord, thou hast seen my wrong judge, thou my cause. Thou hast seen all their vengeance and all their imaginations against me. Thou hast heard their reproach, O Lord, and all their imaginations against me. The lips of those that rose up against me and their device against me all the day. Behold, their sitting down and their rising up. I am their music. Render unto them a recompense, O Lord, according to the work of their hands. Give them sorrow of heart. Thy curse unto them. Persecute and destroy them in anger from under the heavens of the Lord. Fourth chapter. Zion bewails her pitiful estate. She confesses her sins. Edo, 3:10, first verse say, how is the gold become dim? How is the most fine gold changed? The stones of the sanctuary are poured out in the top of every street. The precious sons of Zion, comparable of fine to fine gold, how are they esteemed as earthen pitchers, the work of the hands of the potter? Even the sea monsters draw out the breast. They give suck to their young ones. The daughter of my people is become cruel, like the ostriches in the wilderness. The tongue of the sucking child cleaveth to the roof of his mouth for thirst. The young children ask bread, and no man bringeth it unto them. They that did feed delicately are desolate in the streets. They that were brought up in scarlet embrace dunghills. For the punishment of the iniquity of the daughter of my people is greater than the punishment of the sin of Sodom, that was overthrown as in a
moment and no hands stayed on her. Her Nazarites were purer than snow. They were whiter than milk. They were more ruddy in body than rubies. Their polishing was of sapphire. Their visage is blacker than a coal. They are not known in the streets. Their skin cleaveth to their bones. It is withered. It is become like a stick. They that be slain with the sword are better than they that be slain with hunger. For this pine away, striken through for want of the fruits of the field, the hands of the pitiful woman have sodden their own children. They were their meat in the destruction of the daughter of my people. The Lord hath accomplished his fury. He hath poured out his fierce anger and hath kindled a fire in Zion, and it hath devoured the foundations thereof. The kings of the earth and all the inhabitants of the world would not have believed that the adversary and the enemy should have entered into the gates of Jerusalem. For the sins of her prophets and the iniquities of her priests that have shed the blood of the just in the midst of her, they have wandered as blind men in the streets. They have polluted themselves with blood, so that men could not touch their garments. They cried unto them, "Depart, yea, it is unclean, depart, depart, touch not." When they fled away and wandered, they said among the heathen, "They shall no more sojourn there." The anger of the Lord hath divided them. He will no more regard them. They respected not the persons of the priests. They favored not the elders. As for us, our eyes as yet failed for our vain health. In our watching, we have watched for a nation that could not save us. They hunt our steps, that we cannot go in our streets. Our end is near, our days are fulfilled, for our end is come. Our persecutors are swifter than the eagles of the heavens. They pursued us upon the mountains. They laid wait for us in the wilderness. The breath of our nostrils, the anointed of the Lord, was taken in their pits, of whom we said, "Under his shadow we shall live among the heathen." Rejoice and be glad, O daughter of Edom, that dwellest in the land of Uz. The cup also shall pass through unto thee. Thou shalt be drunken, and shalt make thyself naked. The punishment of thine iniquity is accomplished. O daughter of Zion, he will no more carry thee away into captivity. He will visit thine iniquity. O daughter of Edom, he will discover thy sins. Chapter 5. A pitiful complaint of Zion in prayer to God. First verse padenge. Remember, O Lord, what is come upon us. Consider and behold our reproach. Our inheritance is turned to strangers, our houses to aliens. We are orphans and fatherless. Our mothers are as widows. We have drunken our water for money. Our wood is sold unto us. Our necks are under persecution. We labor and have no rest. We have given the hand to the Egyptians and to the Assyrians to be satisfied with bread. Our fathers have sinned and are not, and we have borne their iniquities. Servants have ruled over us. There is none that doeth deliver us out of their hand.
We get our bread with the peril of our lives because of the sword of the wilderness. Our skin was black like an oven because of the terrible famine. They ravished the women in Zion and the maids in the cities of Judah. Princes are hanged up by their hand. The faces of elders were not honored. They took the young men to grind, and the children fell under the wood. The elders have ceased from the gate, the young men from their music. The joy of our heart is ceased, our dance is turned into mourning, the crown is fallen from our head. Woe unto us that we have sinned, for this our heart is faint, for these things our eyes are dim. Because of the mountain of Zion, which is desolate, the foxes walk upon it. Thou, O Lord, remainest forever, thy throne from generation to generation. Wherefore dost thou forget us forever and forsake us so long time? Turn thou us unto thee, O Lord, and we shall return renew our days as of old. But thou hast utterly rejected us. Thou art very wroth against us. विलाप गीत हम पढ़ेंगे 3 अध्याय 4 अध्याय 5 अध्याय DSI बाइबल में से पढ़ेंगे. विलाप गीत 3 अध्याय 4 अध्याय 5 अध्याय DSI बाइबल में से. रिबांता शकिया बरखुल रहा सहतकिन बरल रबा अतातकिन बोशकर खतीन रबा हम बरा रदी नमक हसी हम पढ़ेंगे 3 अध्याय पहले वचन से. तब उसने मुझसे कहा हे विलाप गीत 3 अध्याय 4 अध्याय 5 अध्याय हम पढ़ेंगे DSI बाइबल में से. दंड पश्चाताप और आशा 3 अध्याय पहले वचन से. उसके रोष की छड़ी से दुख भोगने वाला पुरुष नहीं हूँ. वह मुझे ले जाकर उजियाले में नहीं अंधियारे ही में चलाता है. उसका हाथ दिन भर मेरे ही विरुद्ध उठता रहता है. उसने मेरा मांस और चमड़ा गला दिया है और मेरी हड्डियों को तोड़ दिया है. उसने मुझे रोकने के लिए किला बनाया और मुझको कठिन दुख और श्रम से घेरा है. उसने मुझे बहुत दिन के मरे हुए लोगों के समान अंधेरे स्थानों में बसा दिया है. मैं चारों ओर उसने बाड़ा बांधा है मेरे चारों ओर उसने बाड़ा बांधा है कि मैं निकल नहीं सकता. उसने मुझे भारी संकल से जकड़ा है. मैं चिल्ला चिल्ला के दोहाई देता हूँ तो भी वह मेरी प्रार्थना नहीं सुनता. मेरे मार्गों को उसने गढ़े हुए पत्थरों से रोक रखा है. मेरी डगरों को उसने टेढ़ी कर दिया है. वह मेरे लिए घात में बैठे हुए रीछ और घात लगाए हुए सिंह के समान है. उसने मुझे मेरे मार्गों से भुला दिया और मुझे फाड़ डाला. उसने मुझको उजाड़ दिया है. उसने धनुष चढ़ाकर मुझे अपने तीर का निशाना बनाया है. उसने अपने तीरों से मेरे हृदय को बेध दिया है. सब लोग मुझ पर हंसते हैं और दिन भर मुझ पर ढाल कर गीत गाते हैं. उसने मुझे कठिन दुख से भर दिया और नाग दौना पिलाकर तृप्त किया है. उसने मेरे दांतों को कंकरी से तोड़ डाला और मुझे राख से ढांप दिया है और मुझको मन से उतार कर कुशल से रहित किया है. मैं कल्याण भूल गया हूँ इसलिए मैंने कहा मेरा बल नष्ट हुआ और मेरी आशा जो यहोवा पर थी वह टूट गई है. मेरा दुख और मारा मारा फिरना मेरा नाक दौने और विष का पीना स्मरण कर. मैं उन्हीं पर सोचता रहता हूँ इससे मेरा प्राण ढला जाता है. परंतु मैं यह स्मरण करता हूँ इसीलिए मुझे आशा है. हम मिट नहीं गए. यह यहोवा की महाकरुणा का फल है
क्योंकि उसकी दया अमर है, प्रति भोर वह नई होती रहती है, तेरी सच्चाई महान है। मेरे मन ने कहा, यहोवा मेरा भाग है, इस कारण मैं उसमें आशा रखूंगा। जो यहोवा की बाट जोहते और उसके पास जाते हैं, उनके लिए यहोवा भला है। यहोवा से उद्धार पाने की आशा रखकर चुपचाप रहना भला है। पुरुष के लिए जवानी में जुआ उठाना भला है, वह यह जानकर अकेला चुपचाप रहे कि परमेश्वर ही ने उस पर यह बोझ डाला है। वह अपना मुँह धूल में रखे, क्या जाने इसमें कुछ आशा हो। वह अपना गाल अपने मारने वाले की ओर फेरे और नाम धराई सहता रहे, क्योंकि प्रभु मन से सर्वदा उतारे नहीं रहता। चाहे वह दुख भी दे तो भी अपनी करुणा की बहुतायत के कारण वह दया भी करता है, क्योंकि वह मनुष्यों को अपने मन से न तो दबाता है और न दुख देता है। पृथ्वी भर के बंदियों को पांव के तले दलित करना, किसी पुरुष का हक परम प्रधान के सामने मारना और किसी मनुष्य का मुकदमा बिगाड़ना, इन तीन कामों को यहोवा देख नहीं सकता। यदि यहोवा ने आज्ञा न दी हो तब कौन है कि वचन कहे और वह पूरा हो जाए। विपत्ति और कल्याण क्या दोनों परम प्रधान की आज्ञा से नहीं होते? इसलिए जीवित मनुष्य क्यों कुड़कुड़ाए और पुरुष अपने पाप के दंड को क्यों बुरा माने? हम अपने चाल चलन को ध्यान से परखे और यहोवा की ओर फिरे। हम स्वर्गवासी परमेश्वर की ओर मन लगाए और हाथ फैलाए और कहे, हमने तो अपराध और बलवा किया है और तूने क्षमा नहीं किया। तेरा कोप हम पर है, तू हमारे पीछे पड़ा है। तूने बिना तरस खाए घात किया है। तूने अपने को मेघ से घेर लिया है कि तुझ तक प्रार्थना न पहुंच सके। तूने हमको जाति जाति के लोगों के बीच में कूड़ा करकट सा ठहराया है। हमारे सब शत्रुओं ने हम पर अपना अपना मुँह फैलाया है। भय और गढ़हा, उजाड़ और विनाश हम पर आ पड़े हैं। मेरी आंखों से मेरी प्रजा की पुत्री के विनाश के कारण जल की धाराएं बह रही हैं। मेरी आंख से लगातार आंसू बहते रहेंगे जब तक यहोवा स्वर्ग से मेरी ओर न देखे। अपनी नगरी की सब स्त्रियों का हाल देखने पर मेरा दुख बढ़ता है। जो व्यर्थ मेरे शत्रु बने हैं, उन्होंने निर्दयता से चिड़िया के समान मेरा अहेर किया है। उन्होंने मुझे गड्ढे में डालकर मेरे जीवन का अंत करने के लिए मेरे ऊपर पत्थर लुढ़काए हैं। मेरे सिर पर से जल बह गया। मैंने कहा, मैं अब नाश हो गया। हे यहोवा, गहरे गड्ढे में से मैंने तुझसे प्रार्थना की, तूने मेरी सुनी कि जो दोहाई देकर मैं चिल्लाता हूँ उससे कान न फेर ले। जब मैंने तुझे पुकारा तब तूने मुझसे कहा, मत डर। हे यहोवा, तूने मेरा मुकदमा लड़कर मेरा प्राण बचा लिया है। हे यहोवा, जो अन्याय मुझ पर हुआ है उसे तूने देखा है। तू मेरा न्याय चुका। जो बदला उन्होंने मुझसे लिया और जो कल्पनाएं मेरे विरुद्ध की उन्हें भी तूने देखा है। हे यहोवा, जो कल्पनाएं और निंदा वे मेरे विरुद्ध करते हैं वे भी तूने सुनी है। मेरे विरोधियों के वचन और जो कुछ भी वे मेरे विरुद्ध लगातार सोचते हैं उन्हें तू जानता है। उनका उठना बैठना ध्यान से देख। वे मुझ पर लगते हुए गीत गाते हैं। हे यहोवा, तू उनके कामों के अनुसार उनको बदला देगा। तू उनका मन सुन्न कर देगा। तेरा शाप उन पर होगा। हे यहोवा, तू अपने कोप से उनको खदेड़ खदेड़ कर धरती पर से नष्ट कर देगा। पतन के पश्चात यरूशलेम की दशा, 4:1 से। सोना कैसे खोदा खोटा हो गया, सोना कैसे खोटा हो गया, अत्यंत खरा सोना कैसे बदल गया है।
पवित्र स्थान के पत्थर तो हर एक सड़क के सिरे पर फेंक दिए गए हैं। सियोन के उत्तम पुत्र जो कुंदन के तुल्य थे, वे कुम्हार के बनाए हुए मिट्टी के घड़ों के समान कैसे तुच्छ गिने गए हैं। गिदड़ीन भी अपने बच्चों को थन से लगाकर पिलाती है, परंतु मेरे लोगों की बेटी वन के शतुरमुर्गों के तुल्य निर्दयी हो गई है। दूध पीते बच्चों की जीभ प्यास के मारे तालू में चिपट गई है। बाल बच्चे रोटी मांगते हैं, परंतु कोई उनको नहीं देता। जो स्वादिष्ट भोजन खाते थे, वे अब सड़कों में व्याकुल फिरते हैं। जो मखमल के वस्त्रों में पले थे, अब घुरों पर लौटते हैं। मेरे लोगों की बेटी का अधर्म सदोम के पाप से भी अधिक हो गया, जो किसी के हाथ डाले बिना भी क्षण भर में उलट गया था। उसके कुलीन हिम से निर्मल और दूध से भी अधिक उज्जवल थे। उनके देह मूंगों से अधिक लाल और उनकी सुंदरता नीलमणि की सी थी, परंतु अब उनका रूप अंधकार से भी अधिक काला है। वे सड़कों में पहचानी नहीं जाती। उनका चमड़ा हड्डियों में सट गया और लकड़ी के समान सूख गया है। तलवार के मारे हुए भूख के मारे हुओं से अधिक अच्छे थे, जिनका प्राण खेत की उपज बिना भूख के मारे सूखता जाता है। दयालु स्त्रियों ने अपने ही हाथों से अपने बच्चों को पकाया है। मेरे लोगों के विनाश के समय वे ही उनका आहार बन गए। यहोवा ने अपनी पूरी जलजलाहट प्रकट की। उसने अपना कोप बहुत ही भड़काया और सियोन में ऐसी आग लगाई जिससे उसकी नींव तक भस्म हो गई है। पृथ्वी का कोई राजा या जगत का कोई निवासी इसकी कभी प्रतीति न कर सकता था कि द्रोही और शत्रु यरूशलेम के फाटकों के भीतर घुसने पाएंगे। यह उसके भविष्यद्वक्ताओं के पापों और उसके याजकों के अधर्म के कामों के कारण हुआ है, क्योंकि वे उसके बीच धर्मियों की हत्या करते आए हैं। वे अब सड़कों में अंधे सरीखे मारे मारे फिरते हैं और मानो लहू के छींटों से यहाँ तक अशुद्ध है कि कोई उनके वस्त्र नहीं छू सकता। लोग उनको पुकार कर कहते हैं, अरे अशुद्ध लोगों, हट जाओ, हमको मत छुओ। जब वे भागकर मारे मारे फिरने लगे, तब अन्य जाति लोगों ने कहा, भविष्य में वे यहाँ टिकने नहीं पाएंगे। यहोवा ने अपने कोप से उन्हें तितर बितर किया। वह फिर उन पर दया दृष्टि न करेगा। न तो याजकों का सम्मान हुआ और न पुरनियों पर कुछ अनुग्रह किया गया। हमारी आंखें व्यर्थ ही सहायता की बाट जोहते जोहते धुंधली पड़ गई है। हम लगातार एक ऐसी जाति की ओर ताकते रहे जो बचा नहीं सकी। लोग हमारे पीछे ऐसे पड़े कि हम अपने नगर के चौकों में भी नहीं चल सके। हमारा अंत निकट आया, हमारी आयु पूरी हुई, क्योंकि हमारा अंत आ गया था। हमारे खदेड़ने वाले आकाश के उकाबों से भी अधिक वेग से चलते थे। वे पहाड़ों पर हमारे पीछे पड़ गए और जंगल में हमारे लिए घात लगाकर बैठ गए। यहोवा का अभिषिक्त जो हमारा प्राण था और जिसके विषय हमने सोचा था कि अन्य जातियों के बीच हम उसकी शरण में जीवित रहेंगे, वह उनके खोदे हुए गड्ढों में पकड़ा गया। हे एदोम की पुत्री, तू जो उज देश में रहती है, हर्षित और आनंदित रहे, परंतु यह कटोरा तुझ तक भी पहुँचेगा और तू मतवाली होकर अपने आप को नंगा करेगी। हे सियोन की पुत्री, तेरे अधर्म का दंड समाप्त हुआ, वह फिर तुझे बंधुआई में न ले जाएगा। परंतु हे एदोम की पुत्री, तेरे अधर्म का दंड वह तुझे देगा, वह तेरे पापों को प्रकट कर देगा। दया के लिए प्रार्थना, 5 अध्याय 1 वचन से। हे यहोवा, स्मरण कर कि हम पर क्या क्या बीता है।
हमारी ओर दृष्टि करके हमारी नाम धराई को देख। हमारा भाग परदेशियों का हो गया और हमारे घर परायों के हो गए हैं। हम अनाथ और पिताहीन हो गए, हमारी माताएं विधवासी हो गई है। हम मोल लेकर पानी पीते हैं, हमको लकड़ी भी दाम से मिलती है। खदेड़ने वाले हमारी गर्दन पर टूट पड़े हैं, हम थक गए हैं, हमें विश्राम नहीं मिलता। हम स्वयं मिस्र के अधीन हो गए और अश्शूर के भी, ताकि पेट भर सके। हमारे पुरखाओं ने पाप किया और मर मिटे हैं, परंतु उनके अधर्म के कामों का भार हमको उठाना पड़ा है। हमारे ऊपर दास अधिकार रखते हैं, उनके हाथ से कोई हमें नहीं छुड़ाता। जंगल में की तलवार के कारण हम अपने प्राण जोखिम में डालकर भोजन वस्तु ले आते हैं। भूख की झुलसाने वाली आग के कारण हमारा चमड़ा तंदूर के समान काला हो गया है। सियोन में स्त्रियां और यहूदा के नगरों में कुमारियां भ्रष्ट की गई है। हकीम हाथ के बल टांगे गए हैं और पुरनियों का कुछ भी आदर नहीं किया गया। जवानों को चक्की चलानी पड़ती है और बाल बच्चे लकड़ी का बोझ उठाते हुए लड़खड़ाते हैं। अब फाटक पर पुरनिये नहीं बैठते, न जवानों की का गीत सुनाई पड़ता है। हमारे मन का हर्ष जाता रहा, हमारा नाचना विलाप में बदल गया है। हमारे सिर पर का मुकुट गिर पड़ा है, हम पर हाय क्योंकि हमने पाप किया है, इस कारण हमारा हृदय निर्बल हो गया है। इन्हीं बातों से हमारी आंखें धुंधली पड़ गई है, क्योंकि सियोन पर्वत उजाड़ पड़ा है, उसमें सियार घूमते हैं। परंतु हे यहोवा, तू तो सदा तक विराजमान रहेगा, तेरा राज्य पीढ़ी पीढ़ी बना रहेगा। तूने क्यों हमको सदा के लिए भुला दिया है और क्यों बहुत काल के लिए हमें छोड़ दिया है? हे यहोवा, हमको अपनी ओर फेर, तब हम फिर सुधर जाएंगे। प्राचीन काल के समान हमारे दिन बदल कर ज्यों के त्यों कर दे। क्या तूने हमें बिल्कुल त्याग दिया है? क्या तू हमसे अत्यंत क्रोधित है? थैंक यू जीसस। ये जो पांचवा अध्याय है, जब मैं यहाँ नया रहने के लिए आई थी इस जगह में जहाँ अभी हम रह रहे, बहुत ज़बरदस्त मेरे कपड़ों को लेकर और मेरे सारे, बहुत ज़्यादा मायने में मेरे सारे शरीर का कुछ ना कुछ ले लेकर बंधवाई में डाल दिया था मुझे, ओके। और भारी ज़बरदस्त मेरे शरीर को सताने का यत्न किए थे लोगों ने, काफ़ी, ओके। और यहाँ के जो अधिकारी थे, जो अपने आप को अधिकारी बोलते हैं, ऐसे जैसे कुछ काम उनके हाथों में सौंपे गए थे, ऐसे अधिकारी तो बड़े नालिश करते थे मुझ पर, ओके। तो काफ़ी तरफ से जैसा अय्यूब का सताया जाना हो रहा था शैतान के द्वारा, वैसा शैतान मुझे फटकार रहा था, भारी फटकार रहा था। मैं समझ नहीं पा रही थी मैंने क्या करना है। तो मैंने ये वचन अभी जब पांच अध्याय पढ़ा, तो मैंने वो जो सेंटेंस लिया, दुष्ट का अंत निश्चित होता है, क्योंकि मैं नहीं जानती थी ये पांच अध्याय में ये शब्द लिखे हुए हैं, ओके, ये नहीं जानती थी। लेकिन जैसे मैं पढ़ रही हूँ अभी, तो मुझे वो समय, मुझे परमेश्वर याद दिलाया कि तेरी प्रार्थना मैंने इसलिए सुनी क्योंकि इस प्रकार से तूने मेरे पास प्रार्थनाओं को भेजा था, और अब तू उसमें से बाहर आई है, सारी बातों में तूने अपने नियंत्रण को प्राप्त किया है, तो अब तुझे दुष्ट का अंत निश्चित होता है, ये तेरा आत्मविश्वास चढ़ चुका है। आमीन। तो ये परमेश्वर है हमारा। मुझे तो पता भी नहीं था ये वचन ऐसे लिखे हुए हैं पांच अध्याय में, लेकिन मेरी प्रार्थना, मेरा गिड़गिड़ाना, मैं जब बैठती हूँ घुटनों के बल, ये मेरा निकला हुआ शब्द मेरे अंदर से, पवित्र आत्मा ने इन शब्दों में प्रार्थनाओं को बरसाया है परमेश्वर के सामने।
ओके मेरा पर्सनल टाइम मैं इसी प्रकार से निकालती हूँ, क्योंकि इतने सारे मसले हैं जिसका जवाब हम नहीं निकाल सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर को पता है। ओके जितना हम अपने दिमाग का सारा माहौल निकाल कर परमेश्वर के सम्मुख नहीं रख देते हैं, उसका अंजाम हम परमेश्वर से प्राप्त भी नहीं कर सकते हैं। ओके तो मेरा दिमाग मैं पूरा खाली कर देती हूँ। ये 5 अध्याय को आप पढ़ते हैं तो आपको समझ में आता है अपना दिमाग कैसे खाली किया जाता है। परमेश्वर के सामने मैं मेरा दिमाग सारा एकदम झटक लगा लगा कर सब बाहर निकाल देती हूँ, कुछ भी नहीं रखती हूँ दिमाग के अंदर, सब कुछ रख देती हूँ परमेश्वर के सामने। और मैं आराम करती हूँ कि दैट्स ऑल, मेरे पास कुछ है नहीं, कि तू ही है जो तू कर सकता है और मुझे उस रास्ते से लेकर जा सकता है। क्योंकि नीति वचन का 3 अध्याय ये वचन कहता है ऐसा, 5, 6, 7 वचन कोई तो है उसमें से, एक वचन ऐसा कहता है तो अपने सारे कामों को परमेश्वर के हाथों में सौंप दे, वो तेरे लिए मार्ग बनाएगा और तेरे कामों को सफल करेगा। हालेलुया। तो हमको मार्ग भी चाहिए और हमको सफल भी होना है। तो मार्ग भी नहीं पता है मुझे और सफल तो दूर की बात है। ओके तो मेरा एक ही काम रहता है, जब घुटने टेकूं तो मेरे दिमाग को मैं खाली करते रहती हूँ, बस जो है सब निकाल देती हूँ मेरे दिमाग से बाहर निकाल देती हूँ और परमेश्वर के सम्मुख उंडेल कर छोड़ देती हूँ। क्योंकि मुझे ना उसके चलने के रास्ते पता है और ना मैं उसकी सफलताओं तक पहुँचने का मेरे में कोई हियाव है। ओके तो सवाल ही नहीं आता, रास्ता ही नहीं पता है तो सफलता तो दूर की बात है। ठीक है तो मेरे सारे बात जो भी मैं है जैसे भी हूँ, ये सब कुछ मेरा जो हो रहा है सब कुछ परमेश्वर के सम्मुख मैंने उंडेल दिया था अपने दिमाग को, और वही परमेश्वर ने रास्ता बनाया और सफलता को भी दिखाया, ना बल से ना ताकत से पर परमेश्वर के आत्मा ने ही सब कुछ किया। हालेलुया। तो इस प्रकार से मैं आपको ये सीक्रेट बता रही हूँ, ये सीक्रेट है आत्मिक उन्नति का। उंडेल दो अपने दिमाग में जो है, उंडेल दो परमेश्वर के आगे, डरो मत, उंडेल दो, जैसा हालात है जैसी अवस्था है उंडेल दो परमेश्वर के सामने, निकाल दो अपने दिमाग के बाहर, निकाल दो उसको, उंडेल दो परमेश्वर के सामने और शांत रहो। देखो परमेश्वर रास्ता भी बनाएगा और सफल भी करेगा। हालेलुया। हम 2 इयर्स बाइबल रीडिंग प्लान देखेंगे। थैंक यू जीसस। पवित्र आत्मा हमारे साथ संगति में ये वचनों को पूरी तरह से हम में उतरने के लिए हमारी सहायता की, इसीलिए धन्यवाद करते हैं। ऐसे ही नहीं परमेश्वर हमको इसका गहरा भेद भी हमारे जीवन में खोलता रहे, हमें निश्चित कर परमेश्वर के उन्नति के मार्गों में, हमें फिट एंड फिक्स कर, हमें ईश्वरीय रचना में, डिवाइन ऑर्डरलीनेस में लेकर आ। नासरी यीशु के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। आमेन आमेन। 2 इयर्स बाइबल रीडिंग प्लान, John 11:14-23, 1 Chronicles 10, योहन्ना रचित सुसमाचार 11:14-23, पहले इतिहास की पुस्तक 10 अध्याय। हमने अपने अकेले में पर्सनल टाइम में बैठकर इसे पढ़ना है। जैसे ही हम इसे पढ़ते जाएंगे परमेश्वर का आत्मा उस वचन को लेकर हमारे अंदर काम करेगा, ईश्वरीय रचना को हमारे अंदर तैयार करेगा। ऐसा होने के लिए परमेश्वर ने हमें पवित्र आत्मा दिया है, निश्चित हमने परमेश्वर के आत्मा का लाभ उठाना है। 2 साल के अंत में हम देखेंगे परमेश्वर चाहता है उस असर में, हम उस पर्सनालिटी में, व्यक्तिमत्व में हम निखर कर आएंगे जो पवित्र आत्मा ने हम में तैयार किया है। तो ये होने के लिए परमेश्वर का आत्मा का हमने निश्चित लाभ लेना है। प्रभु यीशु मसीह हम सब के साथ बना रहे। आमेन आमेन आमेन। थैंक यू जीसस। पवित्र आत्मा हमें वचनों में फिट एंड फिक्स कर, ईश्वरीय रचना में हमको लेकर आ और हमारा जीवन असरदार बना, डिवाइन ऑर्डरलीनेस में लेकर आ। नासरी यीशु के नाम में मांगते हैं, सुन और कबूल कर मेरे पिता। आमेन आमेन आमेन।